हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। ममता रेसिपी कॉर्नर में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी एकदम बढ़िया बढ़िया ठंडा ठंडा मज़ेदार कुल्हड़ वाली रेसिपी। तो फ्रेंड्स, कुल्हड़ वाली रेसिपी बहुत ही आसान है घर में बनाना। यही लस्सी आप बाहर पीने जाएंगे तो 100 से 150 रुपये ग्लास बना करके बेचते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की मैं रेसिपी 100 से 150 रुपये में 4 से 5 गिलास लस्सी बना करके बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को फुल वॉच करें और रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, बिना देर किए हुए चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ कुल्हड़ और मटके में बनी हुई लस्सी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें लस्सी बनाने के लिए एक छोटा मटका ले लेना है। अगर आपके पास मटका नहीं है तो आप किसी भी बड़े बर्तन में बना सकते हैं। मेरे पास एक्चुअली में रखा हुआ मटका है, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं एकदम सोंधी सोंधी टेस्टी, एकदम स्ट्रीट स्टाइल आपको मटका लस्सी बनाना बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मटके को धो करके बढ़िया सा साफ़ पानी से ले लेना है। और अब हम इसके अंदर ग्लास के हिसाब से इसके अंदर दही ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे मटके के अंदर 4 से 5 बड़े चम्मच दही डाली है और आधी कटोरी मैंने चीनी ली थी। तो फ्रेंड्स, चीनी थोड़ा मैंने कम ही इस्तेमाल की है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर 2 से 3 आइस क्यूब डालेंगे। फ्रेंड्स, ये लस्सी आप बाज़ार में लेकर के पियेंगे तो बहुत महंगी लस्सी मिलती है। तो आज मैं इसी के लिए घर पे महंगी लस्सी हम घर पे सस्ते में कैसे बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल करके इसको सबसे पहले फेंट लेंगे और दही बढ़िया सी लम्स फ्री हो जाएगी। फिर हम आगे का बताते हैं कि मैंने ये लस्सी कैसे बनाई है और कितनी टेस्टी बनी थी। फ्रेंड्स, अगर आप ये रेसिपी बना करके अपने बच्चों को खिलाएंगे तो एक तो देखिए पेट भी ठंडा रहेगा, ऊपर से पूरी बॉडी हमारी ठंडी ठंडी कूल कूल रहेगी और हमारी बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होगी, पानी की कमी नहीं महसूस होगी। तो इस तरीके से गर्मियों में कुछ ठंडा ठंडा अगर खाने और पीने को मिल जाता है तो बस मज़ा ही आ जाता है। तो फ्रेंड्स, देखिए मैंने दही को बढ़िया से लम्स फ्री बना लिया है, बढ़िया सा फेंट लिया है। और ये लस्सी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मैक्सिमम 3 से 4 मिनट का टाइम लगता है और फटाफट घर पे एकदम स्ट्रीट स्टाइल हम लस्सी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम इसी तरीके से गाढ़ी गाढ़ी लस्सी तैयार कर लेनी है। अब हम इसे पतला नहीं करेंगे क्योंकि इसके अंदर आइस क्यूब जो मैंने डाला था उसकी वजह से इसके अंदर पानी पर्याप्त है। और अब हम इस लस्सी को कुल्हड़ में भी बना करके सर्व करेंगे और एक ग्लास में भी देंगे। तो फ्रेंड्स, आपके पास कुल्हड़ है तो कुल्हड़ में सर्व करिए, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, हम ग्लास में भी सर्व कर सकते हैं। एक बार आप मटके में बनी हुई लस्सी और कुल्हड़ में बना करके पीजिए, बहुत ही मज़ेदार बनती है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती है, खुशबूदार भी होती है और टेस्टी भी लगती है। एकदम सोंधी सोंधी टेस्ट वाली लस्सी बन करके तैयार होती है। अब देखिए हमने इस गिलास को रूह अफ़ज़ा से बढ़िया सी डेकोरेट कर दी है। और अब हम इसे सबसे पहले ग्लास में डालेंगे और ग्लास में डालने के बाद अब हम इस लस्सी को एक लस्सी को कुल्हड़ में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि मैं कुल्हड़ में पीऊँगा और मेरी बेटी बोल रही थी मैं ग्लास में पीऊँगी। तो इस वजह से मैंने दोनों ही चीज़ों में सर्व करके दिखाया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा रूह अफ़ज़ा डाल देंगे, देखने में थोड़ा सुंदर भी लगे और ऊपर से देखने में भी अच्छा लगे और पीने में भी टेस्टी हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम रूह अफ़ज़ा डालने से पहले मैंने एक बात बतानी भूल गई मैं, इसके ऊपर से मैं पहले तो दही वाली मलाई डालेंगे, या अगर दही वाली मलाई नहीं है आपके पास तो आप दूध की मलाई ऊपर से फ्रेश निकाल करके रख लीजिए और इस मलाईदार लस्सी को कुल्हड़ और ग्लास में बना करके तैयार करिए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने एकदम स्ट्रीट स्टाइल कुल्हड़ में मलाईदार लस्सी बना करके सर्व की है। ऊपर से मैंने इसके ऊपर रूह अफ़ज़ा डाल करके इसको डेकोरेट किया है। अब हम
रूह अफ़ज़ा डालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा जो है ड्राई फ्रूट भी डालेंगे, क्योंकि ये हम लस्सी बाज़ार के स्टाइल से बना रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे मार्केट में बनती है ना, जैसे मार्केट में लस्सी बना करके लोग बेचते हैं, उसी तरीके से मैं आज आपको ये लस्सी बना करके पिलाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने कुल्हड़ में और जो है गिलास के ऊपर दोनों में जो है ड्राई फ्रूट डाल करके लस्सी को सर्व किया है। फ्रेंड्स, ये मेरी लस्सी की रेसिपी कैसी लगी? हमें उम्मीद है कि आपको ये स्ट्रीट स्टाइल कुल्हड़ और मटके वाली रेसिपी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, अगर पसंद आई है तो फिर देर मत करिए, फटाफट ये लस्सी बना करके अपने फैमिली मेम्बर के साथ एंजॉय करिए और बच्चों को पिलाइए, खुद भी पीजिए। अगर पसंद आई हो रेसिपी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।